आज हम एक ढांसू प्रोडक्ट का रिव्यू करने वाले हैं। पेश है बिल्कुल नया बोएट निर्वाणा आईवी, भारत का पहला ऐसा ट्रू वायरलेस ईयरबड्स जिसमें है 360 स्पेशल ऑडियो और हेड ट्रैकिंग सॉल्यूशन। कभी आपको शोर भरे माहौल में ध्यान लगाने में मुश्किल होती है तो ये ईयरबड्स लाए हैं 50 dB तक का एक्टिव नॉइज़ कैंसलेशन, जो आपको ट्रैफिक और भीड़भाड़ से दूर रख सकता है। चाहे ऑफिस हो या सड़क, फोकस कीजिए बिना किसी डिस्टर्बेंस के। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अंकुश जगलान टेक के लिए और भी मज़ेदार टेक रिव्यूज़ के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।